खेत की धूल गांव का नाम था फूलपुर। नाम जितना सुंदर था, गांव उतना ही गरीब। फूलपुर के ही रहने वाले थे रामदीन, एक साधारण किसान। रामदीन के पास 2 एकड़ जमीन थी, जिससे वह अपनी पत्नी गंगा, बेटा विजय और बेटी सीता का पेट भरता था। जीवन संघर्षों से भरा था, मगर रामदीन ने कभी हार नहीं मानी। सुबह से शाम तक खेतों में मेहनत करता, फिर भी 2 वक्त की रोटी जुटाना मुश्किल हो जाता। गंगा एक सच्ची भारतीय नारी थी। घर संभालना, बच्चों की देखभाल करना, खेतों में रामदीन की मदद करना, सब कुछ उसके कर्तव्य में शामिल था। सीता एक होशियार बच्ची थी, पढ़ाई में अव्वल। विजय माँ बाप का हाथ बटाता, खेतों में मदद करता। एक साल मानसून खराब रहा, बारिश कम हुई, फसल सूख गई। रामदीन की आंखों में आंसू छलक आए। कर्ज बढ़ता जा रहा था, खाने के लाले पड़ने लगे। गंगा ने अपने गहने बेचे, मगर वह भी जल्द ही खत्म हो गए। एक दिन गांव में एक साहूकार आया। उसने रामदीन को कर्ज देने का प्रस्ताव दिया, लेकिन शर्त रखी कि अगर रामदीन कर्ज नहीं चुका पाया तो उसे अपनी बेटी सीता को साहूकार के बेटे से शादी करनी होगी। रामदीन ने मना किया, मगर साहूकार ने उसे धमकाया। मजबूरी में रामदीन ने कर्ज ले लिया। दिन बीतते गए, फसल फिर से खराब हुई, कर्ज बढ़ता ही गया। सीता की शादी का दिन करीब आ रहा था। सीता रोती रहती थी, विजय गुस्से से भरा रहता था, गंगा मायूस हो गई थी, रामदीन का सिर झुक गया था। एक दिन विजय ने गांव के बुजुर्गों से मदद मांगी। बुजुर्गों ने रामदीन को सलाह दी कि वह साहूकार के खिलाफ कोर्ट में जाए। रामदीन ने हिम्मत जुटाई और कोर्ट चला गया। कोर्ट में रामदीन ने अपनी दुर्दशा बताई। साहूकार ने झूठ बोला। उसने कहा कि रामदीन ने खुद अपनी बेटी की शादी उसके बेटे से तय की है। तभी सीता ने खड़े होकर कहा, मैं कभी भी साहूकार के बेटे से शादी नहीं करूंगी। मैं मर जाऊंगी, लेकिन आपकी बेटी नहीं बनूंगी। सीता की बात सुनकर कोर्ट में मौजूद सभी लोग भावुक हो गए। जज ने साहूकार को फटकार लगाई और रामदीन को न्याय दिया। साहूकार को सजा मिली। रामदीन ने कर्ज चुका दिया। गांव वालों ने रामदीन की मदद की। धीरे धीरे रामदीन की जिंदगी में सुधार होने लगा। विजय बड़ा होकर एक अच्छा किसान बन गया। सीता ने पढ़ाई पूरी की और एक स्कूल में टीचर बन गई। रामदीन और गंगा खुश थे। उन्होंने सीखा था कि संघर्ष से कभी हार नहीं माननी चाहिए, सच की जीत होती है। फूलपुर गांव फिर से खिल उठा।